उस आदमी को रोज रात को एक अजीब आवाज सुनाई देती थी, लेकिन जब उसने देखा तो वो हैरान रह गया। हर रात तकरीबन 12 बजे उसे अपने घर के बाहर कोई हल्की सी आवाज सुनाई देती थी। पहले तो उसने उसे नजरअंदाज किया, लेकिन ये आवाज हर रात आने लगी। एक दिन उसने फैसला किया कि वो देखेगा आखिर ये आवाज आती कहां से है। वो आहिस्ता से दरवाजा खोलकर बाहर निकला। बाहर जाकर उसने देखा कि एक छोटी बलि Hey there, buddy. दरवाजे के Waiting for me? पास बैठी थी। वो बलि Good to रोज see you वहां too. आती थी क्योंकि उसे खाना चाहिए होता था।